बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम फास्ट फूड एक्सप्लोर करने जाएंगे, तो चलते हैं। और मेरे साथ है अरीब और अरहम। फ्रेंड्स, मैंने एक ये डील ली है और एक ये वाली डील ली है। इनकी प्राइस बहुत रीज़नेबल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रेंड्स, पिज़्ज़े हमारे आ गए हैं। हमने 2 पिज़्ज़े ऑर्डर किए हैं। अब मैं अरीब और हम आपको टेस्ट करके बताएंगे इनका टेस्ट कैसा है। ये मेरा, ये मेरा और ये है जैसी का। पिज़्ज़े हमने ले लिए हैं, अब हम टेस्ट करेंगे। कैसे डालनी है? कैसे डालनी है? बस कर ये पिज़्ज़ा खाएंगे भाई फ्रेंड्स। बहुत मज़े का फ्रेंड्स। क्रिस्पी पिज़्ज़ा है इनका, सॉफ्ट भी है, चीज़ है इसमें बहुत ज़्यादा चीज़। 2 मिनट पैक कर दी। अरीब, कैसा लगा आपको पिज़्ज़ा? अरहम, आपको कैसा लगा? मुझे तो बड़ा यम्मी लगता है। इसे अरहम को तो बहुत यम्मी लग गया पिज़्ज़ा। यम्मी यम्मी यम्मी। पिज़्ज़े के साथ हमने जिंगर बर्गर ऑर्डर किया है, इसका टेस्ट करके बताएंगे। बहुत मज़े का फ्रेंड्स, बर्गर भी इनका बहुत मज़े का है। अरीब, आपको कैसा लगा? मुझे तो हर चीज़ यम्मी लगती है। हर चीज़ यम्मी लगती है इसमें। बर्गर भी खाओ ना। और अब हम दूसरा पिज़्ज़ा ट्राई करेंगे। ये पिज़्ज़ा हमने दूसरे फ्लेवर में ऑर्डर किया है, तो हम इसे ट्राई करेंगे। पिज़्ज़ा का डो भी बहुत सॉफ्ट है, बहुत इनका मज़ेदार पिज़्ज़ा है। यम्मी यम्मी। आज हम पिज़्ज़ा खा रहे थे, लेकिन हमने इसके साथ जिंगर भी ऐड कर दिया है। फ्रेंड्स, आजकल मैं बिज़ी रहता हूँ, स्कूल जाना होता है, शाम को अकेडमी जाना होता है, तो इसलिए कुकिंग नहीं होती। तो मैंने डिसाइड किया है कि मैं वर्किंग डे 5 दिन एक्सप्लोर करूँगा खाना, और 2 दिन सैटरडे संडे मैं कुकिंग किया करूँगा। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक किया करें, सब्सक्राइब शेयर कमेंट किया करें। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।